So let us start now. ओके सर, So as the topic is plastering and pointing. इनमें you have already heard about the plastering, or what is plaster. Maybe you have not heard about pointing. So and even if you have heard the word pointing, you might have heard it somewhere else, किसी और जगह पे, किसी और कंटेक्स्ट में सुना होगा. When we are talking of these two terms together, plastering and pointing, so that means they are a little bit interrelated. So if you see plastering, it is the protective covering. ये एक protective covering होती है, which is made up of either lime mortar or cement mortar. तो mortars के regarding you have already studied in the previous semester in building materials. So lime mortar and cement mortar generally use करते हैं. There are some more types of mortars also. हम आज के इस lecture में भी उनके बारे में discuss करेंगे. So it is the protective covering made up of these mortars which is applied to the walls to cover its roughness. So it is provided to the walls. सबसे पहले तो this plastering is provided generally to the walls. In walls के अलावा we can have the columns also, beams also, even they can be plastered. But generally उनको plastering के लिए consider किया नहीं जाता है. If you are having a brick column, of course we can plaster it. Generally concrete columns को plastering नहीं की जाती. अगर करनी है plastering, then we just do it for covering certain defects. So generally इसका जो purpose है, that is to cover its roughness. Okay, plastering you have seen, जैसे कि इस photograph में भी आप देख रहे हैं कि एक wall के ऊपर we have applied the mortar and this person has applied it. Here you can see it is very rough in nature, but here he has almost smoothened it, but it is not a perfectly smoothened plaster. He will be doing it later on also and finish it to a perfect smoothness. Okay, लेकिन जो pointing है, so what is the difference between plastering and pointing, वो यहाँ पे इस pointing की definition के साथ clear हो जाएगा. It is the art of finishing the mortar joints. It is not the covering of the wall. It is the art of finishing the mortar joints in the exposed masonry. Exposed masonry. Masonry means either it is stone masonry or brick masonry. उनको bricks के blocks को जो हमने जोड़ा हुआ है with the help of mortar, जैसे कि इस particular photograph में आप देख रहे हैं, तो वो जो joints हैं, mortar joints को proper finishing provide करना ताकि वो दिखने में ठीक लगे. सो दैट इज एन आर्ट. सो दिस आर्ट ऑफ फिनिशिंग द मोर्टार जॉइंट्स इन द एक्सपोज्ड मैसनरी विद सुटेबल सीमेंट और लाइम मोर्टार टू प्रोटेक्ट द जॉइंट फ्रॉम वेदर इफेक्ट्स एंड ऑल्सो टू इम्प्रूव अपीयरेंस ऑफ द बिल्डिंग स्ट्रक्चर. ओके, सो इसके दो तीन जो पर्पजेस सामने आ गए. सबसे पहले तो मोर्टार जॉइंट्स को एक प्रॉपर फिनिश प्रोवाइड करना, फिनिश्ड लुक प्रोवाइड करना, ठीक है. और उसका दूसरा पर्पस हो गया टू प्रोटेक्ट द जॉइंट फ्रॉम वेदर इफेक्ट्स. ये जो जॉइंट्स पे जो सीमेंट मोर्टार या जो लाइम मोर्टार है, अगर ये प्रॉपरली फिनिश्ड तरीके से प्रोवाइड किया जाएगा, देन इट विल बी प्रोटेक्टेड अगेंस्ट द वेदर इफेक्ट्स. ओके, एंड अनदर पर्पस इज to improve the appearance of the building structure. Now, if you see, if you compare both of these photographs, here you don't see the brickwork or the stonework, but here you can see the brickwork. Only joints are protected. Here the entire surface is covered with this mortar layer and it is smoothened to get a smooth finish. Ek puri plain surface bana di jati hai. और जो भी रफनेस इस वॉल के अंदर होगी, दैट विल बी कवर्ड बाय दिस मोर्टार, और एक टोटल परफेक्टली प्लेन सरफेस हम इसके ऊपर ही प्रोवाइड कर देते हैं. ओके, सो इफ यू कंपेयर दीज टू, दिस इज ए कंप्लीटली प्लेन सरफेस, सिंगल कलर सरफेस, जिसमें कि सिर्फ प्लास्टर प्लास्टर नजर आ रहा है. यू कैन नॉट सी द ब्रिक वर्क और द मेसनरी वर्क बिहाइंड इट, विच इज हिडन
behind this mortar layer. But in this case, you can see the structure, you can see the pattern. Now you can see this is a stretcher, this is a stretcher, this is a header, this is a header. So this is a mixed kind of bonding. Okay, you can see here are two headers are there, two stretchers are there, then one header on both the sides, then again two stretchers like that is coming in one layer. But in the adjacent layer, if you see one stretcher here, three headers, then one stretcher, and verticality of joints is everywhere it is broken. So we have ensured that the discontinuity of vertical joints is present in all the layers. So no vertical joints are coming exactly one on the other in the adjacent layers. Okay. So you can see this structure also. You can see the difference in the color. This is reddish brown color and this is whitish or grayish white color. Okay. So this particular thing provides you a separate kind of designing type of appearance. But here you have only a single color, plain surface. So to have a better appearance, we can go for pointing. But if you compare these two again, so this pointing is providing the protection only at the joints. But this brick, it has to bear the weathering effects itself. But here, the entire wall is provided with. Please do not annotate, Abhinandan. Sir, yes, sir. Sorry, sir. FE. I think you can erase it. Yes, sir. Sorry. Now it is going to be there. So I have to restart it. And none of you should do these kind of annotations. Please keep it in mind. Are you able to see the screen now? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So this is the comparison. Here the protection is provided to the entire surface of the wall, but here the protection is provided only to the joints. Now, why this plastering is necessary? Why do we provide this plastering? So these are some points inko hum ek ek karke discuss karte hain. The first one is to provide an even, smooth and durable finished surface. Okay, this point is self-explanatory. Even surface hogi, smooth surface hogi, and that surface will be a durable one and it will be a finished surface. That means proper finish ke saath hogi, smooth hogi, plain hogi. So you can have it as a background for means providing a painted surface to hide the defective workmanship. The second point is to hide the defective workmanship. Workmanship means जो आदमी इसको बना रहा है, द मेसन, जिसने ये मेसनरी वर्क किया है, द ब्रिक बॉन्डिंग, अगर उसने कुछ इररेगुलर तरीके से वॉल बना दी है तो दैट विल गिव अ बैड अपीयरेंस. जैसे आपको पिछले स्लाइड में दिख रहा था, इसमें एक प्रॉपर रेगुलर पैटर्न में ब्रिक्स को जोड़ा गया है. ओके, सो दिस गिव्स अ बेटर अपीयरेंस. लेकिन अगर ये पैटर्न अडॉप्ट ना किया हो, इररेगुलरली कहीं पे सारे के सारे हेडर्स प्रोवाइड कर दें, कहीं स्ट्रेचर्स प्रोवाइड कर दें, कहीं मिक्स प्रोवाइड कर दें, ओके, तो इट विल गिव यू अ बैड मींस अपीयरेंस. सो इन ऑर्डर टू कवर दैट, टू हाइड दिस डिफेक्टिव वर्कमैनशिप, हम उसको प्लास्टर कर देते हैं. और कभी कभी इन वॉल्स में जहां पे आपने ये ब्रिक वर्क जोड़े हुए हैं, को ब्रिक का कुछ कॉर्नर टूटा हुआ है, but we have still used it in our masonry. So yahan pe ek chota sa ek pot sa hoga, that means ek depression sa hoga is surface ke upar, ek hole sa ho jayega, so that will give a bad appearance. So that is bad workmanship. To usko bhi cover karne ke liye basically plaster kar diya jata hai. So everything is covered or it becomes hidden behind the plastered surface. Next is
to protect the surface from atmospheric influences. Atmospheric influences may means all the weathering agencies which are trying to affect our material of wall. So, unse protection ke liye we provide this protective layer. Abhi jo atmospheric agencies hain, iske andar sunlight hai mainly aur rain. Ye do sabse zyada important hain. Direct sunlight jo heating aur expansion cause karti hai, aur jo rain hai iska pani, rain water that is absorbed by the structure, uske interior mein jata hai aur usko thoda sa nuksan pahunchata hai. And you can very well see in these two structures ki plastered surface mein, this is a cement plaster layer, iski water absorption that will be very less as compared to the water which is absorbed by the bricks directly. Okay, so weather protection is better done in case of plastering. Pointing mein wo protection kam ho jati hai because the bricks are also exposed to the atmosphere. So agar iske upar agar rain water girta hai, so these bricks will be absorbing a sufficient quantity of rain water. So next point is to fill the masonry joints. Iske bare mein humne yahan pe discuss kar hi liya hai, jaise defective workmanship mein agar koi brick koi halki si corner toota hua hai to usme ek chota sa koi hole sa reh jayega, to us type ke jo kuch usme ban jate hain, kuch एम्प्टी स्पॉट्स बन जाते हैं, तो उनको भी हम मोर्टार से कवर कर देते हैं. जो भी जॉइंट्स वगैरह में अगर कुछ मोर्टार की कमी रह गई है तो वो भी इसी प्लास्टर से कवर अप हो जाएगा, फिल अप हो जाएगा. सो नेक्स्ट इज टू कवर इंफीरियर क्वालिटी मटेरियल. दीज डेज जो बिल्डर्स हैं वो मकान बना बना के बेचते हैं, तो जैसी भी ब्रिक्स वो उसके अंदर यूज करेंगे, इफ इट इज ए सर्फेस लाइक दिस, so you can very well see on the basis of color and just by touching them, scratching these bricks, you can see, you can just tell that what is the quality of the bricks. Lekin agar inferior quality bricks use hongi to unke sabhi ke colors bhi alag alag se honge, thoda yellowish color zyada hota hai uska, aur if you scratch it wo comparatively soft hogi, to usko cover up karne ke liye bhi wo log plaster kar dete hain. To plaster ko aise bhi use kar liya jata hai agar inferior material hai तो उसको कवर अप कर दिया जाए. तो हालांकि इट इज अनएथिकल, लेकिन कभी कभी हमारे पास अगर हम इसको एथिकल टर्म्स में देखें, इफ यू हैव सम वॉल विच इज नॉट लोड बियरिंग लाइक कंपाउंड वॉल, उसकी बाउंड्री वॉल अगर है, तो आपने अगर उसको इंफीरियर ब्रिक्स अगर आपके पास कुछ आई हैं उनसे बना दिया है, तो इट इज नॉट बेसिकली टेकिंग एनी लोड. तो जो भी आपके पास पूरे लॉट में जो खराब ब्रिक्स थी या कंपेरेटिवली इंफीरियर ब्रिक्स थी, आपने उनको यूटिलाइज कर लिया है फॉर मेकिंग दी कंपाउंड वॉल एंड यू हैव प्लास्टर्ड इट टू प्रोटेक्ट इट अगेंस्ट दी वेदरिंग एजेंसीज. सो दिस इज हाउ यू कैन कवर द इंफीरियर क्वालिटी मटेरियल आल्सो. नेक्स्ट इज टू प्रोवाइड सेटिस्फैक्टरी बेस फॉर अप्लाइंग डेकोरेटिव पेंट्स. तो यहाँ पे हमने इसको भी डिस्कस किया था कि एक बैकग्राउंड सा तैयार हो जाता है. अगर आप पेंट को डायरेक्टली ब्रिक्स के ऊपर अप्लाई करोगे तो इट विल गिव यू अ बैड अपीयरेंस, बट इफ यू प्रिपेयर द सरफेस प्रॉपरली बाय प्लास्टरिंग टू प्रोवाइड सेटिस्फैक्टरी बेस. अब ये प्लास्टर्ड सरफेस एक कंप्लीटली स्मूथ बेस प्रोवाइड करेगी, प्लेन सरफेस प्रोवाइड करेगा, तो उस पर जब आप डेकोरेटिव पेंट्स अप्लाई करेंगे देन इट विल गिव यू अ बेटर अपीयरेंस. तो आप चाहे पेंट्स अप्लाई करें, व्हाइट वॉश, कलर वॉश या डिस्टेम्परिंग, सो वट एवर यू प्रोवाइडेड, so that will give you a better appearance. Next is to prevent lodging of dirt, dust and vermin on the wall. Ab ye dirt and dust ka to hame pata hai ki iske upar chipakti rehti hai, agar uneven surface hai to jahan pe bhi koi projection aapko nazar aati hai to kuch time ke baad aap dekhte hain kuch projection ke upar ki taraf kuch dust ya dirt vagera si deposit ho gayi hai apne aap, to you have to clean it at regular intervals. Okay, jo brick work hai directly agar exposed brick work hai then it is very difficult to clean it up. Next is the vermin. Vermin ke bare mein kisi ko kuch pata hai? Anyways, no sir, vermins basically unko kaha jata hai jo kuch
एनिमल्स या यू कैन से अदर लिविंग क्रीचर्स हैं जो कि इन वॉल्स के अंदर ही अपना घर बना लेते हैं. वॉल्स के अंदर जो छोटे छोटे होल्स वगैरह होंगे, जॉइंट्स होंगे, तो वहां पे अपना घर बना लेते हैं. और अगर आपने उसको मड मोर्टार से अगर बनाया हुआ है वॉल को, जैसे कि विलेज या रूरल एरियाज में बनाते भी हैं अक्सर, सो जैसे रोडेंट्स होते हैं, चूहे वगैरह, तो वो उस मोर्टार को ईजिली स्कावर आउट करके वो अपने लिए पिट्स बना लेते हैं. ठीक है, तो ये जो वॉल्स हैं विदाउट प्लास्टरिंग, इट बिकम्स होम और हैबिटेट टू मेनी अदर इंसेक्ट्स और अदर क्रीचर्स, जैसे कुछ लिजर्ड्स वगैरह भी वहाँ पे आने शुरू हो जाएंगे. ठीक है, तो उनके लिए ये घर बन जाता है. जस्ट टू प्रिवेंट दैट वी ऑल्सो प्रोवाइड द प्लास्टरिंग. सो ये सारे कुछ पॉइंट्स हैं जो किसकी तरफ इशारा करते हैं, दैट वाई प्लास्टरिंग इज नेसेसरी. सो दीज आर द पॉइंट्स जिनकी वजह से वी गो फॉर प्लास्टरिंग पर्टिकुलर वॉल. नाउ सो द नेक्स्ट स्लाइड इज रिगार्डिंग द टाइप्स ऑफ मोर्टार. सो द फर्स्ट टाइप इज सीमेंट मोर्टार. अब इसी एक स्लाइड के अंदर टोटल चार टाइप्स के हम मोर्टार्स डिस्कस करेंगे. सो यू कैन हैव द स्क्रीनशॉट लेटर ऑन व्हेन ऑल द फोर विल बी अपीयरिंग, और आई विल बी शेयरिंग द पीडीएफ ऑफ दिस स्लाइड लेटर ऑन वंस आई एम एडिड टू योर गूगल क्लासरूम. देयर आफ्टर आई विल बी शेयरिंग इट देयर. सो सीमेंट मोर्टार इज द फर्स्ट वन. एज द नेम सजेस्ट, इसमें सीमेंट को यूज किया जाएगा. ओके, सो इट इज द मिक्सचर ऑफ सीमेंट, फाइन एग्रीगेट एंड वॉटर. सो सीमेंट हम सबको पता है क्या होता है. एग्रीगेट्स बेसिकली ब्रोकन पीसीज ऑफ रॉक्स. मैंने बहुत जनरलाइज टर्म बोल दी है, ब्रोकन पीसीज ऑफ रॉक्स, और यू कैन से द डिसइंटीग्रेटेड रॉक्स. तो छोटे छोटे रॉक पीसीज ही हैं, लेकिन उन रॉक पीसीज का साइज क्या होगा? बड़े बड़े बोल्डर्स भी हो सकते हैं, पेबल्स भी हो सकते हैं, और बजरी भी हो सकती है, वो रेत भी हो सकती है, और फाइन सैंड भी हो सकती है. सो बेसिकली फाइनर जो एग्रीगेट्स हैं वो हम इसमें यूज करते हैं. इवन जो सॉयल, जिसको मिट्टी कहा जाता है, दैट इज ऑल्सो मेड अप ऑफ डिसइंटीग्रेटेड रॉक्स. वो सारे एक ही चीज के बने हुए होते हैं, लेकिन जैसे जैसे पार्टिकल साइज चेंज होता है, सो वी कैटेगराइज देम एज डिफरेंट टाइप्स ऑफ एग्रीगेट्स फॉर द सॉइल्स. सो सीमेंट, फाइन एग्रीगेट मीन्स फाइन सैंड एंड वॉटर, दे आर यूज. सो फाइन एग्रीगेट्स में कोर्स सैंड और फाइन सैंड दोनों आ जाते हैं. कोर्स एग्रीगेट्स में बजरी होती है, सो दैट इज नॉट यूज. इफ यू यूज कोर्स एग्रीगेट देन इट विल बिकम कॉन्क्रीट. सो इन केस ऑफ मोर्टार यू यूज सीमेंट, फाइन एग्रीगेट्स एंड वॉटर. दे आर यूज फॉर स्टोन एंड ब्रिक मेसनरी. इफ यू रिकॉल बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के स्टार्टिंग के लेक्चर्स में, क्लास में मैंने डिस्कस किया था आप लोगों के साथ, दैट व्हाट इज द यूज ऑफ मोर्टार. सो व्हेनेवर यू वांट टू गो फॉर ब्रिक मेसनरी और द स्टोन मेसनरी, सो इन मेसनरी यू बेसिकली यूज द बिल्डिंग ब्लॉक्स. अगर वो बिल्डिंग ब्लॉक्स स्टोन के बने हैं, देन वी कॉल इट एज स्टोन मेसनरी. एंड इफ दोज बिल्डिंग ब्लॉक्स आर मेड अप ऑफ बर्नट क्ले, देन दैट इज कॉल्ड ब्रिक. सो इट इज ब्रिक मेसनरी. So in case of masonry, we use these building blocks of stones or bricks and we join them together to get a particular structure. Okay? So joining of these building blocks is carried out with the help of mortar. Okay? So mortar is used at two places. Once it is used to construct the wall. Secondly, it will be used to provide the plastering. Okay? So the cement mortar is used for stone and brick masonry. It is used for grouting and gunneting. Now there are two terms. Inke bare mein thoda sa hum dekh lete hain ki what is grouting and what is gunneting. Grout, aap mein se kisi ko pata in dono ka difference? Agar pata hai to you can unmute yourself. किसी चीज को सोयल के साथ अटैच करना, उसको ग्राउटिंग बोलते हैं. एक बार फिर से बताएंगे थोड़ा सा लाउड वॉइस में प्लीज. सर किसी चीज को
मटेरियल्स को ग्राउंड के साथ अटैच करना है उसको ग्राउंड में. ओके हाँ, ग्राउटिंग जो होता है दैट इज जब आप किसी चीज को किसी वॉल के अंदर फिक्स करना चाहते हैं, लाइक कोई स्टील की बार है उसको आप वॉल के अंदर फिक्स करना चाहते हैं वहां से, ताकि प्रोजेक्टेड एक स्टील की रॉड बाहर की तरफ निकले, आप उसको यूज करना चाहते हैं टू प्रोवाइड से सम स्लैब ओवर इट, या फिर कोई उसके अंदर नेल कुछ और चीज ऐसे हैंगर वगैरह कुछ टांगना चाहते हैं, तो आप क्या करते हैं आजकल, तो हम क्या करते हैं इसको ड्रिल करते हैं, बीच में एंकर बोल्ट्स वगैरह लगाते हैं और उसके ऊपर फिट कर देते हैं. अदरवाइज अगर आपको कोई चीज एम्बेड करनी है स्ट्रांगली, तो आप उसमें एक होल प्रोवाइड करते हो, होल के अंदर उस रॉड को या उस बोल्ट को रख के उसके आसपास आप सीमेंट मोर्टार को अच्छे से फिल कर देते हो. ठीक है, तो उसको फिल होने के बाद उसको आप हार्ड होने के लिए छोड़ देते हो, एंड दैट प्रोसेस इज कॉल्ड ग्राउटिंग. तो ग्राउटिंग इज बेसिकली इंजेक्टिंग द मोर्टार. अब ये मोर्टार अगर इंजेक्ट करें, दैट मीन्स इट इज नॉट द हार्डन्ड मोर्टार, इट इज फ्रेश मोर्टार, जो कि एक प्लास्टिक पेस्ट की तरह होगा, पेस्ट की तरह होगा. प्लास्टिक इज इट्स कैरेक्टरिस्टिक, नॉट द मटेरियल प्लास्टिक्स. ओके, सो प्लास्टिसिटी इसके अंदर होगी. तो मोर्टार विल बी अ पेस्ट हैविंग सफिशियंट प्लास्टिसिटी. उसको हम उस होल के अंदर इंजेक्ट करके फिलअप करेंगे, जिससे क्या होगा, जिस भी एंकर बोल्ट को या किसी भी बोल्ट को या किसी भी रॉड को अगर हमने एंकर करना है उसके अंदर फिक्स करना है, तो वो मोर्टार उसके हर तरफ फिलअप हो जाएगा. एंड आफ्टर हार्डनिंग इट विल होल्ड दैट एंकर बोल्ट टाइटली एट द पोजीशन. उसको हम बोलते हैं ग्राउटिंग. ओके, एंड गनेटिंग में जो फर्स्ट थ्री वर्ड्स हैं गन, तो इसी से इसका मतलब है. जैसे गन से हम कोई बुलेट फायर करते हैं, सो हियर वी स्प्रे द मोर्टार विद द हेल्प ऑफ ए स्प्रे गन. तो वॉल्स के ऊपर जब मोर्टार लगाना होता है, जनरली ऑर्डिनरीली हम क्या करते हैं, जो मेसन होता है वो ट्रॉवल से उस मोर्टार को थोड़ा थोड़ा अमाउंट में लेता है और उसको वॉल के ऊपर अप्लाई करता जाता है. अगर आपको ज्यादा बड़ी सरफेस पे करना है, लार्ज स्केल पे करना है, तो ये काम बहुत ज्यादा टाइम ले लेता है. देन यू गो फॉर गनेटिंग. सो एक स्प्रे गन होगी जिसके अंदर आपने पहले सीमेंट मोर्टार फिल किया हुआ या उसको पीछे सप्लाई दी हुई है, और वो स्प्रे से स्प्रे मोर्टार को वॉल के ऊपर अप्लाई कर देगा. अपना माइक म्यूट कर लें प्लीज, प्लीज इंश्योर इट. ओके, नेक्स्ट इज नीड्स प्रॉपर क्योरिंग टू अचीव appropriate strength. अभी जो सीमेंट मोर्टार है इसको क्योरिंग की जरूरत होती है टू अचीव appropriate स्ट्रेंथ. सो अबाउट दिस also वी हैव discussed इन the लेक्चर क्लासेस दैट सीमेंट gets hardened by reacting with water. So reaction of the cement powder with water is called hydration of cement. And this reaction is एक्सोथर्मिक. एक्सोथर्मिक मीन्स हीट इज लिबरेटेड आउट. जब ये रिएक्शन होती है तो उसमें से हीट बाहर निकलती है. तो जैसे ही आप सीमेंट में सैंड को मिक्स करते हैं, अगर आप अपने हाथ से उसको मिक्स करने की कोशिश करें, यू विल फील दैट हीट. ओके, जनरली इट इज नॉट रिकमेंडेड कि आप डायरेक्टली उसको अपने हाथ से मिक्स करें, बिकॉज वो आपके स्किन के मॉइस्चर के साथ भी रिएक्ट कर जाता है, तो आपके हाथ ड्राई हो जाते हैं. आपके हाथों का जो मॉइस्चर है वो सीमेंट एब्जॉर्ब कर लेता है. ओके, सो इट इज नॉट रिकमेंडेड टू मिक्स दिस सीमेंट एंड वाटर विद हैंड्स. तो इट बीइंग एन एक्सोथर्मिक रिएक्शन, सो जो हीट उसमें से इवॉल्व होती है दैट इज टू बी डिसिपेटेड प्रॉपरली, और इसको काफी टाइम लगता है इस पूरी हार्डनिंग प्रोसेस को, 7 से 14 दिन और इवन उससे भी ज्यादा टाइम लगता है, 28 दिन तक के करीब तक ये हाइड्रेशन की प्रोसेस चलती रहती है. लेकिन मोस्ट ऑफ द स्ट्रेंथ इज अचीव्ड इन अर्ली 7 days और 14 days. उसके बाद फर्दर स्ट्रेंथ की जो इम्प्रूवमेंट है वो थोड़ी स्लो हो जाती है. ओके, सो वी एज्यूम कि अप टू 28 days ऑलमोस्ट सारी स्ट्रेंथ उसने गेन कर ली है. सो
ड्यूरिंग दैट हाइड्रेशन प्रोसेस बिकॉज हीट इवॉल्व होती रहती है और अगर हम उस हीट को डिसिपेट ना करवाएं तो वो हीट उस प्लास्टर्ड मटेरियल के अंदर की तरफ जो रहेगी वो अपना रास्ता अपने आप बना लेती है और उस प्लास्टर्ड सरफेस में इट विल क्रिएट सम क्रैक्स, तो अपना पैसेज बना के उन क्रैक्स के थ्रू वो एयर में वो ऐसे डिसिपेट हो जाती है. सो इन ऑर्डर टू अवॉइड दोज क्रैक्स वी नीड टू क्योर द प्लास्टर्ड सरफेस प्रॉपरली. ओके, चाहे वो प्लास्टर्ड सरफेस है चाहे वो सिंपली मोर्टार जिसको कुछ जॉइंट्स में यूज किया गया है उसको भी क्योरिंग की जरूरत होती है. सो क्योरिंग इज सिंपली एप्लीकेशन ऑफ वाटर टू कीप द सरफेस कूल और कीप द स्ट्रक्चर कूल सो दैट द हीट ऑफ हाइड्रेशन इज डिसिपेटेड इफेक्टिवली. ओके, तो जहां पे भी सीमेंट वर्ड यूज हो जाएगा, सीमेंट का मोर्टार यूज होगा और सीमेंट को हमने यूज करना है एज बाइंडिंग मटीरियल, सो वी हैव टू यूज वाटर विद द सीमेंट, तभी वो हार्ड होगा बिकॉज सीमेंट हैज टू रिएक्ट विद द वाटर. सो हाइड्रेशन ऑफ सीमेंट इज एक्सोथर्मिक, सो यू ऑलवेज नीड क्योरिंग. सो बिना क्योरिंग के जब भी आप सीमेंट को यूज करते हैं सो इट लीव सम क्रैक्स इन द स्ट्रक्चर जो कि एक स्ट्रक्चर की स्ट्रेंथ के साथ कॉम्प्रोमाइज करने के जैसा है. ओके, सो नेक्स्ट इज द सीमेंट सैंड रेशियो. सीमेंट टू सैंड रेशियो वेरीज फ्रॉम 1:2 to 1:6 बाय वॉल्यूम. ओके, नॉट बाय वेट, बाय वॉल्यूम. इफ वन पार्ट सीमेंट इज देयर यू कैन हैव टू पार्ट्स ऑफ द सैंड और थ्री पार्ट्स, फोर पार्ट्स, फाइव पार्ट्स और अप टू सिक्स पार्ट्स जनरली वी कैन यूज. अब आप ये देखें कि 1:2 इज ए रिचर मोर्टार बिकॉज अगेंस्ट टू पार्ट्स ऑफ सैंड यू हैव वन पार्ट सीमेंट. ओके, बट इन केस ऑफ 1:6 वन पार्ट सीमेंट में यू हैव एडेड सिक्स पार्ट्स ऑफ द सैंड. ओके, फाइन एग्रीगेट. ओके, तो सीमेंट टू सैंड रेशियो इफ इट इज 1:6 सो दिस इज कंपैरेटिवली ए पुअर यू कैन से द मोर्टार, बट दिस 1:2 इज ए रिचर मोर्टार. तो डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ रिक्वायरमेंट कि किस स्ट्रक्चर पे कहाँ पे आपको यूज करना है, कितनी फिनिश उसको आपको चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंगली यू कैन डिसाइड द रेशियो. ओके, सो दिस इज अबाउट सीमेंट मोर्टार. सो नेक्स्ट इज द लाइम मोर्टार. नाउ रिगार्डिंग लाइम मोर्टार, इफ यू सी एज द नेम सजेस्ट इट इज अ मिक्सचर ऑफ लाइम सैंड एंड वाटर. इंस्टेड ऑफ सीमेंट सैंड एंड वाटर इट इज लाइम सैंड एंड वाटर. ओके, सो मोर्टार इज प्रिपेयर्ड बाय ग्राइंडिंग और पाउंडिंग. सो ये दो प्रोसेसेस हैं लाइम मोर्टार को बनाने की, ये आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा भी है. सो जो लाइम है कैल्शियम ऑक्साइड, ये पाउडर्ड फॉर्म में भी होगा, हो सकता है स्टोन की फॉर्म में भी हो सकता है, तो वी हैव टू यूज इट इन द फॉर्म ऑफ पाउडर. सो ग्राइंडिंग प्रोसेस जो है दैट इज मोर एफिशिएंट. ओके, टू प्रोवाइड मोर एंड मोर सरफेस एरिया. ओके, लाइक सीमेंट को भी हम बड़ा फाइन पाउडर की तरह यूज करते हैं टू हैव मोर एंड मोर सरफेस एरिया सो दैट मोर एंड मोर वाटर कैन रिएक्ट विद द सीमेंट. सिमिलरली इसमें ग्राइंडिंग मेथड जो है वो ज्यादा एफिशिएंट माना जाता है फॉर प्रोवाइडिंग दिस लाइम मोर्टार और प्रिपरेशन ऑफ द लाइम मोर्टार. एंड इट इज यूज फॉर मेसनरी प्लास्टरिंग वर्क. मेसनरी को प्लास्टर करना है उसके लिए इसको हम यूज कर सकते हैं. इट इज लेस ड्यूरेबल एज कंपेयर टू द सीमेंट मोर्टार. सो सीमेंट मोर्टार ज्यादा ड्यूरेबल माना जाता है, लेकिन इफ यू सी दिस स्टेटमेंट इट मे बी रॉन्ग समवेयर बिकॉज इफ यू सी द एंशियंट स्ट्रक्चर्स. सो एंशियंट स्ट्रक्चर्स विच आर स्टिल देयर, सम आर स्टैंडिंग से थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, जो पहले बनाई गई थी उनमें ऑफकोर्स हर जगह पे मोर्टार नहीं यूज किया, बट इन मेनी ऑफ द एंशियंट टेम्पल्स इन इंडिया यू कैन सी द लाइम मोर्टार. एंड इफ इट इज देयर सो इट मे नॉट बी एग्जैक्टली दिस लाइम मोर्टार दैट वी आर डिस्कसिंग राइट नाउ. उसमें हो सकता है कुछ और भी इन्ग्रीडियंट रहा हो. सो थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से सम स्ट्रक्चर्स आर स्टिल स्टैंडिंग इंटैक्ट और उनके ऊपर उन हजारों साल में कितने ही अर्थक्वेक्स वगैरह भी आए होंगे तो उनका भी इफेक्ट अगर नहीं हुआ है तो दैट मीन्स सो लाइम मोर्टार इफ प्रिपेयर्ड प्रॉपरली इट विल बी इट शुड बी हाईली ड्यूरेबल rather than the less durable as compared to cement mortar. So this is a question of your point of debate. Aap isko dekh bhi sakte hain. Next is mud mortar and the composite and gauged mortar. Ab ye baki ke do ye rahe.
सो मड मोर्टार एज वी वर डिस्कसिंग जनरली रूरल एरियाज में यूज होता है, इट इज मिक्सचर ऑफ क्ले एंड वॉटर. ओके, अभी जो क्ले है, दिस क्ले इज हैविंग बाइंडिंग प्रॉपर्टी. जो चिकनी मिट्टी होती है क्ले, इसमें बाइंडिंग प्रॉपर्टीज होती हैं. इट कैन एब्जॉर्ब सफिशियंट क्वांटिटी ऑफ वॉटर, बट इट हैज द टेंडेंसी नॉट टू रिलीज द वॉटर. इफ यू मिक्स द वॉटर विद सैंड, सैंड एंड वॉटर, सो सैंड कैन एब्जॉर्ब वॉटर, लेकिन इट ऑल्सो प्लीज स्विच ऑफ योर माइक्स. Please ensure to switch off your mics. Okay. So clay jo hai, it can absorb the water, but it will not leave the water. So jaise jaise aap water add karte jayenge, this clay will become a thick plastic paste. Lekin aur water add karenge, then it will become mud. Okay. So we have to maintain a proper consistency so that we can use it as a mortar. तो मोर्टार के लेवल की कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने के लिए जितना पानी चाहिए उतना पानी हम पल्वराइज क्ले के अंदर ऐड करके एक प्लास्टिक पेस्ट बना लेंगे. इट इज यूज्ड फॉर चीप हाउसेस बिकॉज इट इज लो कॉस्ट मटेरियल, ड्यूरेबिलिटी भी इसकी ऑफकोर्स कम होगी, सो लो कॉस्ट हाउसेस के लिए हम इसको यूज करते हैं. कॉमनली यूज इन विलेजेस. ओके, सो रेड और येलो सॉइल विद हाई प्लास्टिसिटी. I told you that this is plastic nature is the characteristic of the material, plasticity, not the material as a plastic. Okay, so plasticity high. So red or yellow soils, these are the soils which are generally. The mic go off, kijiye please. आयुष खानल ओके, सो वी वर डिस्कसिंग अबाउट दीज मड मोर्टार्स. So red and yellow soils with high plasticity and low shrinkage limit should be used. अभी इसके अंदर कुछ characteristics दी हुई हैं कि कौन सी soil हमें use करनी चाहिए for clay mortar or the mud mortar. So we should use red and yellow soil with high plasticity. उसकी plasticity ज्यादा होनी चाहिए और shrinkage limit उसकी low होनी चाहिए. ठीक है, ये जो red soil और जो yellow soils हैं basically क्या हैं, जो कि हमारे बेसिकली जो भारत का जो वार्म टेम्परेट और जो मॉइस्ट क्लाइमेट है उसकी वजह से जो बनती हैं मेनली इन नॉर्थ इंडिया और द सेंट्रल इंडिया. ओके, तो वहाँ पे जनरली ये वाली सॉइल्स मिलती हैं. सेंट्रल इंडिया में ब्लैक कॉटन सॉइल भी यूज होती है मिलती है, बट दैट शुड नॉट बी यूज्ड. ओके, सो रेड एंड येलो सॉइल्स विद हाई प्लास्टिसिटी एंड लो श्रिंकेज लिमिट शुड बी यूज्ड. जो ब्लैक कॉटन सॉइल है इज नेवर used for making mud mortar. So this forms a potential question that mud mortar cannot be prepared by using which type of soil. So red soil, yellow soil, black cotton soil or none of the above. So like that, the black cotton soil is the answer for that question. It is never used for making the mud mortar. So black cotton soil ki kuch characteristics hain. Thoda blackish ya dark color hota hai, that's why it is a black soil. तो जो ब्लैक कॉटन सॉइल है, एक तो ये बहुत ज्यादा कंप्रेस हो सकती है. अगर कंप्रेस हो सकती है दैट मीन्स इसके अंदर वॉइड्स या एयर पॉकेट्स ज्यादा हैं. और वो कब होती हैं, जब ये पानी को एब्जॉर्ब करके काफी ज्यादा स्वेल हो जाती है. सो इसमें स्वेलिंग भी बहुत ज्यादा होती है. जैसे आप पानी को मिक्स करते हैं तो इसका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाता है काफी, और जैसे या फिर वो पानी इसमें से इवेपोरेट होगा तो ऑब्वियसली इट विल श्रिंक. So, इसमें वॉल्यूमेट्रिक चेंजेस काफी ज्यादा होते हैं. सो दे आर नॉट डिजायर्ड इन अवर स्ट्रक्चर. ठीक है, सो दैट्स व्हाई इट इज नॉट फिट फॉर मेकिंग द मड मोर्टार. एंड द लास्ट वन इज कंपोजिट और गेज्ड मोर्टार. ओके, सो कंपोजिट का मतलब इट इज मेड अप ऑफ मोर देन वन टाइप्स ऑफ मोर्टार्स. सो कंपोजिट और गेज्ड मोर्टार
इसमें जैसे कि मेंशन किया गया है, तो लाइम मोर्टार इज द फर्स्ट, इज फर्स्ट प्रिपेयर्ड एंड देन रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ सीमेंट इज एडेड. नाउ व्हाट इज लाइम मोर्टार? इट इज लाइम, सैंड एंड वाटर. एंड व्हाट इज सीमेंट मोर्टार? इट इज सीमेंट, सैंड एंड वाटर. सो सैंड एंड वाटर आर देयर. दैट मीन्स फर्स्ट इफ यू प्रिपेयर द लाइम मोर्टार बाय एडिंग लाइम, सैंड एंड वाटर एंड देन स्टार्ट एडिंग सीमेंट, so cement, sand and water will also be there. So it will be basically a mixture of cement mortar and lime mortar. So, but the process is lime mortar is first prepared. Pehle lime mortar banaya jata hai and then required quantity of cement is added. Okay, so cement is added as per the requirement. To jis purpose ke liye hum usko use karna chahte hain utna cement dalen, because cement is costlier than the lime. तो उतना हम सीमेंट डालेंगे जितनी कि हमें रिक्वायरमेंट है एज पर दी द प्रोसेस दैट वी आर गोइंग टू कैरी आउट. ओके, द प्रोसेस ऑफ एडिंग सीमेंट इज कॉल्ड गेजिंग. इस प्रोसेस को जो हम लाइम मोर्टार में सीमेंट की क्वांटिटी को धीरे धीरे ऐड करते जा रहे हैं, दिस प्रोसेस ऑफ एडिंग सीमेंट इज कॉल्ड गेजिंग. इस वजह से इसको गेज्ड मोर्टार भी कहा जाता है. कंपोजिट बिकॉज इट इज कंपोज ऑफ मोर देन वन टाइप ऑफ मोर्टार्स. Gauged mortar because the process of gauging is also carried out. The process of gauging kya cheez hai? It is process of adding the cement. Next is cement to lime ratio. Cement to lime. Isme pehle humne padha tha cement to sand. Cement binding material hai aur sand jo hai wo filler material hai. To isme hum dono hi binding materials ki ratio ki baat kar rahe hain. So 1:6 to 1:8. To jitna humne लाइम लिया है उसका 1/6 से लेके 1/8 तक के करीब का हम सीमेंट डालते हैं. दैट मीन सीमेंट क्वांटिटी इज वेरी लेस एज कंपेयर टू लाइम. ओके, सो गेज्ड मोर्टार इज यूज्ड फॉर बेडिंग एंड फॉर थिक मेसनरी वर्क्स. ओके, अब ये लाइम मोर्टार कंपैरेटिवली सस्ता पड़ेगा, लेकिन अगर उसके अंदर सीमेंट मोर्टार, सीमेंट भी अगर हमने डाल दिया थोड़ा सा, तो उसकी प्रॉपर्टीज इंप्रूव हो जाएंगी. ओके, सो जहाँ पे थिक मेसनरी वर्क्स हैं, जहाँ पे कि हमारे पास जॉइंट्स थोड़े पतले बनेंगे, तो वहां पे हम ये गेज्ड मोर्टार या कंपोजिट मोर्टार को यूज कर सकते हैं. सॉरी, सो दिस वाज रिगार्डिंग टाइप्स ऑफ मोर्टार. अभी इन मोर्टार्स को हम यूज करेंगे फॉर प्लास्टरिंग, सो ऑन दैट बेसिस टाइप्स ऑफ प्लास्टर्स आर ऑल्सो कंसिडर्ड. सो दिस इज सीमेंट प्लास्टर. ऑब्वियसली नाम सीमेंट प्लास्टर है, तो इसमें हमने सीमेंट मोर्टार का यूज करना है. सीमेंट मोर्टार हमने अभी पिछली स्लाइड में डिस्कस किया है. सो प्लास्टरिंग इज डन बाय सीमेंट मोर्टार. इट इज मिक्सचर ऑफ पोर्टलैंड सीमेंट, सैंड एंड वाटर इन अप्रोप्रिएट प्रोपोर्शन. सो लास्ट स्लाइड में हमने जब इसके सीमेंट मोर्टार को डिस्कस किया था, तो वी टॉक्ड ऑफ सीमेंट, सैंड एंड वाटर. ठीक है, बट हियर वी आर टॉकिंग ऑफ पोर्टलैंड सीमेंट. सो एनी सीमेंट इज बेसिकली पोर्टलैंड सीमेंट. ओके, सो एक पोर्टलैंड सीमेंट होता है, एक पोजोलाना सीमेंट होता है, ओपीसी एंड पीपीसी. उसके बारे में आपको डिफरेंस पता होगा. अगर नहीं पता तो काइंडली सर्च इट योरसेल्फ. ठीक है, हिंट आपको दे दूं, पोर्टलैंड सीमेंट इज नॉट ए पर्टिकुलर ब्रांड ऑफ सीमेंट, इट इज नेम ऑफ ऑलमोस्ट एवरी टाइप ऑफ सीमेंट. क्योंकि पोर्टलैंड एक जगह का नाम है, वहां पे मिलने वाला एक स्टोन जिसको हम पोर्टलैंड स्टोन कहते हैं, सीमेंट जब हार्ड होता है तो जो उसकी एक स्टोन लाइक स्ट्रक्चर बनती है, उसकी अपीयरेंस उस स्टोन से मिलती है, पोर्टलैंड स्टोन से. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड पोर्टलैंड सीमेंट. ठीक है, तो उससे मिलता जुलता है. तो पोर्टलैंड इज नॉट द ब्रांड. इसी तरीके से पोजोलाना इज ऑल्सो ए मटीरियल विच इज एडेड इन टू द सीमेंट. ठीक है, तो उसके बारे में आप खुद अपने लेवल पे थोड़ा सा डिस्कस करें, थोड़ा सा स्टडी करें, सर्च करें कि दोनों में डिफरेंस क्या है, बिकॉज इट इज एन एसेंशियल और वेरी इंपॉर्टेंट question which is asked during the interviews also. जब आप जॉब के लिए कहीं इंटरव्यू के लिए जाते हैं, तो यू शुड नो द डिफरेंस बिटवीन ओपीसी एंड पीपीसी. ठीक है, सो द मिक्सचर ऑफ सीमेंट, सैंड एंड वाटर इन अप्रोप्रिएट प्रोपोर्शन इज यूज्ड. जनरली मिक्सचर इट इज मिक्स इन 1:4 प्रोपोर्शन. दैट मीन्स 1 part ऑफ सीमेंट एंड 4 parts सैंड. तो इस रेशियो में हम इसको मिक्स करके सीमेंट प्लास्टर के लिए मोर्टार बनाते हैं. इट इज यूजली अप्लाइड इन 1 coat. दैट मीन सिंगल कोट में ही हमने वो सारी थिकनेस प्रोवाइड कर देनी है उस प्लास्टर्ड सरफेस की, जितनी हमने इसको प्रोवाइड करनी हो.
कितनी प्रोवाइड की जाती है. तो थिकनेस ऑफ कोट इज 12 mm, 15 mm और 20 mm डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ बिल्डिंग. जनरली 12 mm प्रोवाइड की जाती है, लेकिन जैसे कि बताया गया है कि 15 mm और 20 mm भी हम प्रोवाइड कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टाइप ऑफ बिल्डिंग. अगर हमें ज्यादा थिकनेस प्रोवाइड करनी हो तो देन वी हैव टू गो फॉर टू कोट्स. दैट मीन्स लार्जर थिकनेसेस ऑफ प्लास्टर ग्रेटर देन 15 mm दैट इज प्रोवाइडेड बाय अप्लाइंग मोर्टार इन टू कोट्स. दो कोट्स में किस लिए? बिकॉज अगर आप ज्यादा थिक लेयर एक ही बारी में प्रोवाइड कर देंगे तो अभी वो हार्ड हुआ नहीं है. तो जितना ज्यादा थिक लेयर आप प्रोवाइड करेंगे तो उसकी सरफेस को नीचे से थोड़ा सा वो पूरा नीचे की तरफ लटक के खिसक सा जाएगा. सो इन ऑर्डर टू प्रोवाइड प्रॉपर सरफेस और प्रॉपर प्लास्टर हम उसको दो कोट्स में प्रोवाइड करते हैं. पहला कोट जब ऑलमोस्ट ड्राई ऑलमोस्ट हार्ड हो जाता है तो उसके ऊपर थोड़े से स्क्रैच वगैरह हम पहले बना लेते हैं ताकि जो नेक्स्ट कोट है वो उसको आराम से पकड़ सके. एंड देन वी अप्लाई दी सेकेंड कोट. ओके, द प्रोपोर्शन ऑफ प्लास्टर में वेरी फॉर इंटरनल एंड एक्सटर्नल प्लास्टर. तो जहां पे हमको उसको अप्लाई करना है उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से दिस प्रोपोर्शन वन पार्ट सीमेंट एंड फोर पार्ट सैंड. सो दिस प्रोपोर्शन कैन वेरी. सो नथिंग हार्ड एंड फास्ट. अब अप्लाई कैसे करना है सीमेंट प्लास्टर को? सो मोर और लेस सभी के लिए ऑलमोस्ट एक ही जैसी कुछ गाइडलाइंस होती हैं. वी हैव टू प्रिपेयर द सर्फेस. दैट मीन्स प्रिपरेशन ऑफ सर्फेस फॉर प्लास्टरिंग इज कैरिड आउट. उस प्रिपरेशन ऑफ सर्फेस का क्या मतलब है? सो वी रिमूव प्रोजेक्शंस विच आर ग्रेटर देन 13 mm. दीज आर जस्ट द गाइडलाइंस. तो वे विजुअली ही देख के आपको वो देखना होता है कि जिस सर्फेस को आप प्लास्टर करने जा रहे हैं अगर उसके ऊपर कुछ अननेसेसरीली ऐसे कुछ प्रोजेक्शंस हैं जो ज्यादा बड़ी हैं. अगर आप 12 mm का प्लास्टर प्रोवाइड कर रहे हैं एंड देयर इज सम प्रोजेक्शन ऑफ 13 mm और मोर तो ऑब्वियसली वो आपके प्लास्टर में कवर नहीं होगी. तो आपके प्लास्टर में से भी वो एक थोड़ा सा ऐसा प्रोजेक्शन सी हमें छोटी सी दिखनी शुरू हो जाएगी. सो इट इज नॉट डिजायर्ड. सो उन प्रोजेक्शंस को जनरली ब्रेकआउट कर दिया जाता है. ठीक है. सो रिमूविंग ग्रीस ऑयल डर्ट एक्सेट्रा फ्रॉम द सरफेस. क्योंकि जो अगर ये ग्रीस ऑयल वगैरह है कुछ डर्ट है तो इट विल प्रिवेंट द सीमेंट मोर्टार टू स्टिक अगेंस्ट द वॉल. उससे चिपकने से उसको रोकती है. दैट्स वाई वी हैव टू रिमूव दिस ग्रीस ऑयल डर्ट एक्सेट्रा फ्रॉम द सरफेस. और अगर उसके अंदर कुछ ज्यादा बड़े बड़े होल्स हैं कुछ हॉलो पोर्शंस हैं तो उनको हम ब्रिक पीसी से फिल अप कर देते हैं. ओके, अगर हमने उसको ज्यादा बड़े होल्स कुछ हैं वॉल के अंदर उसके अंदर हम ब्रिक पीसीज लगा देंगे तो उससे क्या होगा कि हमारा जो सीमेंट प्लास्टर है उसकी क्वांटिटी अननेसेसरीली वेस्ट नहीं होगी टू फिल दैट हॉलो पोर्शन. अदरवाइज अगर ब्रिक पीसेज नहीं अप्लाई करेंगे then we have to fill those hollow portions with this mortar only. Okay, so that will just add to your cost. So economize, isko economize karne ke liye, aap usko pehle brick pieces se thoda sa bhar dete. Next is, the groundwork of plaster, that is fixing dots and screeds for uniform thickness of plaster. Ab isme aapko ye dots and screeds ho sakta aapne pehle nahi suna ho. So this is called groundwork for plaster. सो ग्राउंडवर्क का मतलब है कि आप प्लास्टर जैसे स्टार्ट करते हैं तो प्लास्टरिंग स्टार्ट करने से पहले आपने जो सरफेस अपनी प्रिपेयर कर ली है वॉल को उसको प्लास्टर मटेरियल प्रोवाइड करने से जस्ट पहले आप कुछ कुछ अपने गाइड पॉइंट्स बना लेते हैं. यानी कि वॉल के ऊपर किसी किसी जगह पे छोटे छोटे से पैचेस लगा लेते हैं सीमेंट के ही. अगर आप फ्लोर पे भी देखें तो सीमेंट के थोड़े थोड़े से पैचेस कुछ कुछ डिस्टेंस पे बना के उनके ऊपर कुछ मार्किंग भी कर दी जाती हैं. ठीक है, ताकि जो फ्लोरिंग का जो लेवल है वो मेंटेन हो सके. इसी तरीके से वॉल के ऊपर भी हम थोड़े थोड़े से पैचेस में पहले सीमेंट मोर्टार अप्लाई करते हैं. जनरली रिच मोर्टार होता है ये वाला. ठीक है, कंपेरेटिवली इसमें सीमेंट कंटेंट ज़्यादा होगा तो उसको हम वॉल के ऊपर कुछ कुछ डिस्टेंसेज पे पहले से लगा के उसकी थिकनेस सेट कर लेते हैं ताकि जब आप एक जगह से दूसरी तरफ जब जाएंगे तो एक स्मूथ फिनिश आपको मिल जाए, एक यूनिफॉर्म थिकनेस उस प्लास्टर की हर जगह पे आ जाए. तो डॉट्स तो होते हैं वो जो पैचेस आपने छोटे छोटे से लगा दिए. ओके, जैसे 5-5, 6-6 inch के करीब के उसका साइज होगा तो उसको आपने लगा दिया. तो आप
अगर एक वॉल को देखेंगे तो एक स्क्वायर्स के जैसे कॉर्नर्स होते हैं, वैसे वैसे उन जंक्शंस के ऊपर जैसे आपने ये डॉट्स लगा दिए हों, तो वैसे पैचेस आपने लगा दिए। अब दो पैचेस को अगर ज्वाइन करके बीच में पहले आप प्लास्टर भर देते हो एक पैच से दूसरे पैच तक, तो वो एक पूरी की पूरी एक लंबी सी लाइन बन जाती है जिसकी थिकनेस यूनिफॉर्म होगी। अब उस लाइन को आगे और फिलअप करते हुए दूसरी तरफ और लेके जाते हो तो फिर वो कंप्लीट पूरी सरफेस के ऊपर वो फिलअप होना शुरू हो जाता है। तो दो डॉट्स के बीच में जो आपने पहले मोर्टार को फिल किया उसको हम स्क्रीट बोलते हैं, ठीक है। पहले डॉट्स आपने फिक्स किए, डॉट्स के बीच में मोर्टार को फिल करके एक यूनिफॉर्म थिकनेस की एक लाइन सी बना ली एक कुछ विड्थ की, तो दैट इज ए स्क्रीट। अब उस लाइन को फर्दर एक्सटेंड करते गए परपेंडिकुलर डायरेक्शन में तो ये पूरी की पूरी सरफेस को प्लास्टर करता हुआ जाता है। सो दैट इज कॉल्ड द ग्राउंड वर्क। तो पहले हम डॉट्स और स्क्रीड्स को फिक्स कर लेते हैं। देन एप्लीकेशन ऑफ प्लास्टर कोट्स का क्या है, सिंगल कोट और डबल कोट हम प्रोवाइड कर सकते हैं, और एंड में हम नीरू फिनिश कोट भी प्रोवाइड कर सकते हैं। नीरू इज जनरली रेफर टू ए सीमेंट सॉल्यूशन, प्योर सीमेंट, दैट मींस ओनली सीमेंट मिक्स्ड विद वाटर, पेस्ट की फॉर्म में नहीं, थोड़ा सा लिक्विड थिक विस्कस लिक्विड की फॉर्म में इसको बना लिया जाता है और उसको वॉल के ऊपर या उस जो प्लास्टर्ड सरफेस है उसके ऊपर ब्रश की हेल्प से भी लगाया जा सकता है और स्प्रे भी किया जा सकता है। इससे क्या होगा, जो हमारी प्लास्टर्ड सरफेस है उसके एग्जैक्ट सरफेस पे भी जो हमारे फिलर मटेरियल की वजह से भी बहुत माइनर माइनर से पोर्स बच जाएंगे वो अब सीमेंट के बहुत फाइन पार्टिकल्स की वजह से फिलअप हो जाएंगे। So it becomes more and more impermeable for the rainwater. So इसको हम नीरू फिनिश कोट भी कहते हैं। Now, so next type of plaster is lime plaster. Obviously, it will be done by lime mortar. और इसमें lime mortar जो के लिए हम lime और sand हम equal proportion में लेते हैं, ठीक है? Ground manually और mechanically, ठीक है? एंड इसको मोर्टार मिल के अंदर हम मिक्स करेंगे विद वाटर टू ऑब्टेन पेस्ट ऑफ रिक्वायर्ड कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी का मतलब है जैसे सीमेंट की कंसिस्टेंसी होती है कि वो कितना टिकेगा। हम उसको वर्कमैनशिप के लिए जैसे होता है उसको इजिली वर्केबिलिटी के लिए हम इतना पेस्ट बनाते हैं कि जैसे हम उसको अपनी ट्रॉवल पे लेते हैं तो सारा बह ना जाए, ठीक है, इतना ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए। और अगर हम उसको ट्रॉवल पे लेके दीवार पे अप्लाई करते हैं तो वो ऐसा ना हो कि उसको दीवार को पकड़े ही नहीं और एक ड्राई लंप की तरह नीचे गिर जाए, तो इतना कम पानी भी नहीं होना चाहिए। सो इट शुड हैव ए सफिशियंट वाटर कंटेंट सो दैट इट इज इजीली वर्केबल। इसको बोलते हैं रिक्वायर्ड कंसिस्टेंसी। देन सैंड प्रोपोर्शन ऑफ द लाइम कंट्रोल्स द श्रिंकेज स्ट्रेंथ पोरोसिटी एडहेसिवनेस एटसेट्रा। तो ये जो सारी चीजें हैं कि वो लाइम श्रिंक भी कर सकता है ड्राई होने पे, तो श्रिंकेज को रोकने के लिए सैंड यूज की जाती है और ये स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करती है, पोरोसिटी और एडहेसिवनेस को भी अफेक्ट करती है। और जो सैंड है इट शुड बी फ्री फ्रॉम पेबल्स गार्बेज मड ग्रिट, दैट मींस वो जो सैंड पार्टिकल्स हैं अगर उनके ऊपर ही कुछ ऐसे ही कुछ इम्प्योरिटी सी लगी हुई होगी तो वो सैंड आगे फर्दर लाइम के साथ कॉन्टैक्ट प्रॉपर नहीं बना पाएगी। सो ऑब्वियसली इट इज गोइंग टू अफेक्ट द स्ट्रेंथ ऑफ द लाइम प्लास्टर। सो दिस सैंड शुड बी वॉश्ड एंड ड्राइड, उसके बाद हम उसको लाइम मोर्टार में यूज करें। इसमें फैट लाइम इज प्रेफर्ड ओवर द हाइड्रोलिक लाइम। अब ये यहाँ पे लाइम की बात की और यहाँ पे दो टाइप के लाइम्स का जिक्र किया है, फैट लाइम एंड हाइड्रोलिक लाइम। फैट लाइम इज प्रेफर्ड ओवर द हाइड्रोलिक लाइम। इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, दिस ऑल्सो यू कैन सर्च फ्रॉम द नेट इफ यू डोंट नो, बट इन शॉर्ट फैट लाइम जो होता है इसके अंदर लाइम कंटेंट ज्यादा होता है, ज्यादा कैल्शियम ऑक्साइड होने की वजह से इट प्रोवाइड्स कंपेरेटिवली स्मूथ पेस्ट, ठीक है। और जो हाइड्रोलिक लाइम है इसमें जो उसकी हार्डनिंग है ये थोड़ा सा ज्यादा लेट शुरू होती है लेकिन स्ट्रेंथ इसकी ज्यादा होती है हाइड्रोलिक लाइम की, और ये पानी के अंदर भी टिका रह सकता है आफ्टर गेटिंग हार्ड, तो पानी के अंदर भी इसकी परफॉर्मेंस कंटिन्यूड रहती है। लेकिन जो ये
फैट लाइम से बनाते हैं, ये ज्यादा पानी के लिए नहीं होता. वी हैव टू अवॉइड द लाइम प्लास्टर टू कम इन कॉन्टेक्ट विद द वॉटर. सो फैट लाइम इसलिए प्रेफर किया जाता है क्योंकि कंपेरेटिवली स्मूथ है. ठीक है, सो हाइड्रोलिक लाइम है, इट कॉजेज ब्लिस्टरिंग लेटर ऑन. तो इसके अंदर ब्लिस्टरिंग हो जाती है. सो वॉट इज ब्लिस्टरिंग, इसको हम इस लेक्चर के एंड में डिफेक्ट्स इन प्लास्टर में पढ़ लेंगे. नेक्स्ट इज फॉर एक्सटर्नल प्लास्टर समटाइम्स सीमेंट इज ऑल्सो एडेड टू इम्प्रूव द स्ट्रेंथ. सीमेंट एड करने का मतलब हो गया इट इज नॉट द लाइम प्लास्टर, इट इज कंपोजिट प्लास्टर और गेज्ड प्लास्टर. ओके, जैसे हमने कंपोजिट मोर्टार और गेज्ड मोर्टार यूज किया था. फॉर एक्सटर्नल प्लास्टर जहां पे आपको थोड़ी सी स्ट्रेंथ ज्यादा चाहिए, सो समटाइम्स सीमेंट इज ऑल्सो एडेड. ओके, देन इट बिकम्स गेज्ड मोर्टार. सो दैट इज ऑल्सो यूज फॉर प्लास्टरिंग. अब इसमें अप्लाई करने के लिए देयर आर सम गाइडलाइंस. द थिकनेस ऑफ द प्लास्टर शुड बी केप्ट अराउंड 13 मिलीमीटर फॉर प्लेन ब्रिक वॉल एंड 16 मिलीमीटर फॉर रफ वॉल. जहां पे रफनेस ज्यादा होगी ऑब्वियसली यू हैव टू प्रोवाइड मोर थिकनेस ऑफ द प्लास्टर, बट दीज आर जस्ट द गाइडलाइंस, 13 मिलीमीटर एंड 16 मिलीमीटर. सो इट्स नॉट दैट यू कैन नॉट प्रोवाइड 12 मिलीमीटर, यू कैन नॉट प्रोवाइड 14 मिलीमीटर, दीज आर जस्ट गाइडलाइंस. So it is very difficult to measure exactly 13 millimeters. So these are just for these are just the guidelines ki lagbhag itne millimeter ke aaspaas ka aapko provide karna hota hai. Theek hai? It is applied in 1, 2, or even 3 coats. That means zyada coats mein isko provide kiya ja sakta hai. Okay? So 1 coat, 2 coats, or 3 coats tak bhi hum isko is lime plaster ko apply kar sakte hain. तो प्लास्टर वर्क इज फिनिश्ड बाय अप्लाइंग लाइम पुट्टी. जैसे सीमेंट प्लास्टर में नीरू फिनिश्ड कोट था, इसमें अंदर आप लाइम की पुट्टी भी आप उसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं. इफ मोर देन वन कोट इज टू बी अप्लाइड, अगर एक से ज्यादा कोट अप्लाई करने हैं तो उसके बारे में गाइडलाइंस हैं. द फर्स्ट कोट इज डैश्ड अगेंस्ट द वॉल विद ट्रॉवल इन द लेयर ऑफ 6 to 10 mm. तो जो पहला कोट होगा उसको जो हमने ट्रॉवल की हेल्प से दीवार के ऊपर उसकी डैशिंग करनी है, दैट मींस उसको अप्लाई करना है, सो दैट लेयर शुड बी 6 to 10 millimeters. ओके, उसके बाद जो नेक्स्ट लेयर होगी वो हम उसको जितनी भी चाहिए 13 मिलीमीटर या उससे ज्यादा मिलीमीटर की वो उसके ऊपर अप्लाई करेंगे. द सेकेंड लेयर इज अप्लाइड ओवर द फर्स्ट कोर्स आफ्टर द फर्स्ट कोर्स हैज सेट, नॉट ड्राई. ओके, फर्स्ट कोर्स हैज सेट नॉट ड्राई. ये सेट हो चुका है, हार्ड हो चुका है, लेकिन ड्राई अप नहीं हुआ अभी. ओके, तो उसके ऊपर प्रोवाइड करना है. सेटिंग का मतलब है कि वो हार्ड हो चुका है, अब वो नीचे की तरफ ड्रिफ्ट नहीं होगा विद द वेट ऑफ द सेकेंड कोट. ओके, तो उसको अभी हम अप्लाई करेंगे. तो इट शुड बी सेट, लेकिन अभी वो वेटेड कंडीशन में ही है, गीला गीला ही है, ड्राई अप नहीं हुआ. जो थर्ड कोट है इट इज अप्लाइड, इसकी लेयर की थिकनेस काफी कम होगी, इसको हम 5 दिन के बाद प्रोवाइड करेंगे ताकि पहले दोनों कोर्सेज अपनी स्ट्रेंथ भी पकड़ चुके हों और ड्राई अप भी हो चुके हों. तो द थिकनेस ऑफ द थर्ड कोर्स शुड नॉट बी मोर देन 3 millimeters. इसमें बहुत कम थिकनेस रखी जाती है. ठीक है, जनरली ये फिनिशिंग कोर्ट होगा, इसमें लाइम पुट्टी भी आप इसी में इंक्लूड कर सकते हो. ठीक है, सो दिस इज अबाउट द लाइम प्लास्टर. नेक्स्ट इज जिप्सम प्लास्टर. अब ये जिप्सम मोर्टार आपने नहीं पढ़ा, जो मोर्टार आपने पढ़े उसमें लाइम मोर्टार, सीमेंट मोर्टार और गेज्ड मोर्टार मेन थे. मड मोर्टार को जनरली रूरल एरिया में यूज किया जाता है, तो उसको हम इस लेवल पे हम नहीं कंसिडर करेंगे टाइप्स ऑफ प्लास्टर्स में. सो अभी एडवांस प्लास्टर एक और है, जिप्सम प्लास्टर. अभी जिप्सम प्लास्टर क्या होता है, इट इज वाइट सीमेंटिंग मटीरियल मेड बाय पार्शियल और कंप्लीट डिहाइड्रेशन ऑफ मिनरल जिप्सम. अब ये मिनरल जिप्सम है, ठीक है, इसको यूज किया जाता है. जिप्सम एक मटेरियल, एक इंग्रेडिएंट हम एज एन इंग्रेडिएंट उसमें भी ऐड करते हैं, सीमेंट में भी ऐड करते हैं टू कंट्रोल इट्स सेटिंग टाइम. ठीक है, कुछ स्पेशल रिटार्डर्स और हार्डनर्स के साथ इसको यूज किया जाता है. स्पेशल रिटार्डर्स, रिटार्डर्स का मतलब हो गया जो उसकी प्रोसेस को स्लो डाउन करते हैं. इट इज अप्लाइड इन प्लास्टिक स्टेट, अगेन द प्लास्टिक स्टेट
प्लास्टिक स्टेट का मतलब है कि एक ऐसा पेस्ट है जिसको आप कोई भी शेप दे सकते हो, अपने उसी शेप में वो सेट हो जाता है, ठीक है। इट सेट्स एंड हार्डन्स बाय केमिकल कॉम्बिनेशन ऑफ जिप्सम विद वाटर। जैसे सीमेंट की हाइड्रेशन होती है, वैसे जिप्सम की भी हाइड्रेशन होगी। नेक्स्ट पॉइंट, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट जिप्सम बिगिंस टू क्योर और हार्ड एज सून एज इट इज मिक्स्ड विद वाटर। इट सेट्स इन मिनट्स, नियरली 5 मिनट्स में ही इसकी सेटिंग स्टार्ट हो जाती है। इट सेट्स इन मिनट्स एंड कंप्लीटली ड्राइज इन 2 to 3 weeks, 2 से 3 हफ्ते में कंप्लीटली ड्राई अप हो जाता है, लेकिन इसकी जो सेटिंग प्रोसेस है, जो हार्डनिंग है, वो कुछ मिनट्स में ही हो जाती है, ठीक है। और इसकी एक खास बात क्या है, इट हैज एक्सीलेंट फायर रेजिस्टिंग क्वालिटी। सो फॉर फायर रेजिस्टेंस आप जिप्सम को ऐड कर सकते हो अपने मोर्टार्स में, या फिर आप जिप्सम प्लास्टर को ही यूज कर सकते हो। इसको अप्लाई करने के लिए जिप्सम प्लास्टर कैन बी अप्लाइड डायरेक्टली टू द ब्रिक वॉल, कॉन्क्रीट ब्लॉक्स और आरसीसी। आरसीसी मीन्स रीइंफोर्स्ड सीमेंट कॉन्क्रीट सर्फेसेस, जिसके अंदर आप स्टील को, जो रीइंफोर्समेंट, जो स्टील बार्स होती हैं, उसको भी यूज करते हो। अप्लाई जिप्सम प्लास्टर टू सॉलिड सर्फेसेस विद फर्म प्रेशर। इसको जो इस प्लास्टर को प्रोवाइड किया जाता है, जब अप्लाई किया जाता है, तो इसको प्रेशर ज्यादा लगाया जाता है। इट इज अप्लाइड विद फर्म प्रेशर। और जो फिनिश्ड सरफेस है, दैट शुड बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम कंटिन्यूअस एक्सपोजर टू मॉइस्चर। इसको मॉइस्चर का एक्सपोजर से हमें अवॉइड करना चाहिए। अगर मॉइस्चर वहां पे प्रेजेंट है, तो इट इज गोइंग टू हार्म दिस टाइप ऑफ प्लास्टर। प्रोलॉन्ग्ड और रिपीटेड एक्सपोजर टू मॉइस्चर मे कॉज लॉस ऑफ स्ट्रेंथ या फिर लॉस ऑफ एडहेशन। इसकी स्ट्रेंथ भी कम हो जाएगी, और जो जिस वॉल के साथ ये चिपका हुआ है, उसकी एडहेशन पे भी फर्क पड़ेगा, और इसके पैचेस अलग निकलने शुरू हो जाएंगे। यस प्लीज, कुछ पूछना चाहते हैं? ओके, सो नेक्स्ट वी मूव ऑन टू प्लास्टर ऑफ पेरिस। इसको हम पीओपी भी कहते हैं। जनरली अपने घरों में अगर हम देखें, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को हम डेकोरेटिव पर्पस के लिए ही यूज करते हैं, जो सीलिंग पे कुछ डेकोरेटिव पैटर्न्स बनाने के लिए यूज करते हैं। बट प्लास्टर ऑफ पेरिस इज ए क्विक सेटिंग जिप्सम प्लास्टर। जिप्सम प्लास्टर टाइप ही है ये। इट कंसिस्ट ऑफ ए फाइन वाइट पाउडर, ठीक है, जिसका नाम है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ठीक है, विच हार्डन्स वेन मॉइस्टर्ड एंड अलाउड टू ड्राई। जिसको हम मॉइस्ट अगर कर दें, यानी कि वाटर अप्लाई कर दें उसमें, और उसको ड्राई होने दें, तो इट बिकम्स हार्ड एज स्टोन। लेकिन स्टोन की तरह इसकी हार्डनेस वैसी नहीं रहती, उसके कंपैरेटिवली तो सॉफ्ट रहता है। आप इसको स्क्रैच आउट कर सकते हैं, लेकिन ये हार्ड होके अपनी शेप मेंटेन कर लेता है। सो इट इज नोन सिंस एंशियंट टाइम्स, काफी ज्यादा पहले से इसका, प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज हो रहा है। सो द प्लास्टर ऑफ पेरिस इज सो कॉल्ड बिकॉज ऑफ इट्स प्रेपरेशन फ्रॉम द एबंडेंट जिप्सम फाउंड नियर पेरिस। तो जिप्सम के जो रिजर्व्स पेरिस के आसपास ज्यादा मिलते हैं, उसकी वजह से इसको पेरिस का प्लास्टर कहा गया। सो प्लास्टर ऑफ पेरिस कहा गया, ठीक है। अब बिकॉज इट इज मेड अप ऑफ अबंडेंट जिप्सम, तो ये फायर रेजिस्टिंग कैरेक्टरिस्टिक्स इसके अंदर भी रहेंगी। इसको अप्लाई करने के लिए ड्राई मिक्स ऑफ सैंड एंड पीओपी इज प्रिपेयर्ड ऑन अ प्लेटफॉर्म। ड्राई मिक्स इसको लिया जाता है, और कुछ कुछ क्वांटिटी, स्मॉल क्वांटिटी में इसको अलग से लेके, अलग से पैन में, और उसके अंदर कुछ क्वांटिटी ऑफ वाटर को हम ऐड करते हैं, पेस्ट बनाते हैं, और उसको अप्लाई कर देते हैं। सो पीओपी इज अप्लाइड विद इन 5 मिनट्स ऑफ एडिंग वाटर, ठीक है, विद इन 5 मिनट्स इसको अप्लाई कर दिया जाता है। अगर नहीं करेंगे तो वहीं का वहीं हार्ड हो जाएगा, बिकॉज जिप्सम जो है, इट स्टार्ट्स गेटिंग हार्डन्ड इमीडिएटली व्हेन वी अप्लाई वाटर, ठीक है। सो विद इन मिनट्स इट गेट्स हार्डन्ड। सो पीओपी इज अप्लाइड विद इन 5 मिनट्स। सो इसकी वजह से हम ड्राई मिक्स पहले बना लेते हैं, और उसकी थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी को लेके अलग से पैन में, उसके अंदर पानी को ऐड करके पेस्ट बनाते हैं, और उसको अप्लाई कर देते हैं। फिर और थोड़ा सा मिक्स लेते हैं, ड्राई मिक्स, फिर वाटर ऐड करके पेस्ट बनाते हैं, और उसको अप्लाई करते हैं, ठीक है। सो लाइक दिस प्लास्टर ऑफ पेरिस इज अप्लाइड। एंड द लास्ट टाइप ऑफ प्लास्टर इज स्टको प्लास्टर।
ठीक है, ये जो स्टक्को और प्लास्टर है इसकी कुछ खास बातें हैं कि ये जो स्टक्को प्लास्टर है ये इसका मार्बल लुक आता है. दिस इज जनरली प्रिपेयर्ड और अप्लाइड फॉर हैविंग अ स्पेशल लुक. ठीक है, स्टक्को और रेंडर भी इसको कहा जाता है. इज ए कंस्ट्रक्शन मटीरियल विच इज मेड अप ऑफ एग्रीगेट्स, कुछ बाइंडर, बाइंडर जैसे सीमेंट भी बाइंडर है, लाइम भी बाइंडर है, और वाटर. कुछ ऐसे एग्रीगेट्स को हम यूज करते हैं जिससे कि जो पूरा जो पेस्ट बनेगा व्हेन इट इज ड्राइड इट गिव्स ए मार्बल टाइप लुक. सो स्टक्को इज अप्लाइड वेट एंड हार्डन्स टू ए वेरी डेंस सॉलिड. जब ये हार्ड होता है तो इसकी डेंसिटी काफी ज्यादा रहती है, काफी हार्ड रहेगा. सो इट इज एन एक्सेलेंट डेकोरेटिव प्लास्टर. ठीक है, ये डेकोरेटिव प्लास्टर है, यूज्ड ऑन एक्सटीरियर एंड इंटीरियर वॉल्स. तो उसको डेकोरेटिव लुक प्रोवाइड करने के लिए हम इसको प्रोवाइड करते हैं. ठीक है, तो स्टक्को प्लास्टर सरफेस हैज एन अट्रैक्टिव अपीयरेंस दैट रिजेंबल्स विद मार्बल. सो हाउ टू अप्लाई स्टक्को प्लास्टर, इट इज जनरली लेड इन थ्री लेयर्स. तीन लेयर में इसको अप्लाई किया जाता है. टोटल थिकनेस इज अबाउट 25 मिलीमीटर यानी कि अबाउट एन इंच. फर्स्ट कोट इज नोन एज रफ कोट. पहले रफ कोट प्रोवाइड किया जाता है और इसका पर्पज होता है टू बाइंड विद द वॉल एंड प्रोवाइड स्ट्रेंथ. जो ये फर्स्ट कोट जो है ये वॉल के साथ एक बॉन्ड बना लेता है, उसको पकड़ लेता है अच्छे से. सेकेंड कोट जो होता है इट इज फाइनर कोट. पहला रफ कोट, फिर फाइनर कोट, और थर्ड इज फाइनल कोट. ओके, सेकेंड कोट इज नोन एज फाइनर कोट. इट प्रोवाइड डिजायर्ड शेप टू द सर्फेस. अगर आप उसको कुछ पर्टिकुलर शेप देना चाहते हैं तो आप उसके साथ फाइनर कोट के अंदर आप उसके को शेप दे सकते हैं. और जो थर्ड कोट है जिसको हम फाइनल कोट कहते हैं, इट प्रोवाइड्स द रिक्वायर्ड टेक्सचर. ठीक है, जो टेक्सचर आपको प्रोवाइड करना है जनरली वो फाइनल कोट में प्रोवाइड करते हैं. तो बीच में आप उस टेक्सचर के बारे में यू आर नॉट वरीड, क्योंकि जो रफ कोट और फाइनर कोट है इनका पर्पस सिर्फ दीवार के साथ एक बॉन्ड प्रोवाइड करना और उसके बाद डिजायर्ड शेप प्रोवाइड करना है, और इनको दोनों को कवर कर लेना है फाइनल कोट ने. तो जो टेक्सचर है वो हम फाइनल कोट के अंदर ही, वी आर मोर वरीड अबाउट द टेक्सचर इन द फाइनल कोट. इट प्रोवाइड द रिक्वायर्ड टेक्सचर, स्मूथनेस एंड डेकोरेटिव अपीयरेंस. ठीक है, तो इसको इन तीन लेयर्स के अंदर प्रोवाइड किया जाता है. सो दिस वॉज अबाउट द टाइप्स ऑफ प्लास्टर्स. अब जो डिफेक्ट्स हमने बात की थी ब्लिस्टरिंग की हम आगे वाल इस लेक्चर के एंड में हम पढ़ेंगे. सो दीज आर 8 डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिफेक्ट्स इन द प्लास्टर. आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये कि शॉर्ट फॉर्म में आपको मिल जाएंगे. ठीक है, सो डिफेक्ट्स इन प्लास्टर कौन कौन से हैं. द फर्स्ट वन इज ब्लिस्टरिंग, सेकेंड इज क्रैकिंग, थर्ड इज एफ्लोरेसेंस, देन फ्लेकिंग, पीलिंग, पॉपिंग, रस्ट स्टेन्स एंड अनइवन सरफेस. सो ये 8 तरह के डिफेक्ट्स हैं जो कि जनरली हम प्लास्टरिंग में देखते हैं. इफ यू सी देम डिफरेंट मीन्स वन बाय वन. ब्लिस्टरिंग क्या है? इट इज द फॉर्मेशन ऑफ स्मॉल पैचेस ऑफ प्लास्टर. ये डी के बजाय एस है यहाँ पे. स्मॉल पैचेस ऑफ प्लास्टर स्वेलिंग आउट बियॉन्ड द प्लास्टर्ड सर्फेस. दैट मीन्स वहां पे ये सर्फेस थोड़ी सी बाहर की तरफ स्वेल आउट हो जाती है. तो जैसे कि ब्लिस्टर्स होते हैं जो छाले पड़ जाते हैं कई बारी स्किन पे, तो उस टाइप से एज इफ की प्लास्टर्ड सरफेस में ब्लिस्टर्स हो गए हैं. तो ऐसे ऐसे पैच्ड सरफेस उसमें जो पैचेस हैं वो थोड़े से बाहर की तरफ स्वेल आउट हो जाते हैं ड्यू टू लेट स्लैकिंग ऑफ लाइम पार्टिकल्स इन द प्लास्टर. ओके, तो लाइम के केस में ज्यादा ये ब्लिस्टरिंग के इसमें आते हैं. जैसा कि हाइड्रोलिक लाइम के केस में होता है, कुछ जो पार्टिकल्स हैं उसके वो थोड़ा उसकी स्लैकिंग यानी कि वाटर के साथ जो रिएक्शन है वो थोड़ा सा लेट होती है. नेक्स्ट इज क्रैकिंग. अभी जो क्रैक्स हैं इसके बहुत सारे reasons हो सकते हैं. सो द फॉर्मेशन ऑफ क्रैक्स दैट रिजल्ट फ्रॉम द फॉलोइंग. ये इतने सारे उसके reasons हैं, जैसे कि स्ट्रक्चरल डिफेक्ट इन द बिल्डिंग. अगर कोई स्ट्रक्चर में ही कोई डिफेक्ट है तो प्लास्टर में भी वो क्रैक आ जाएगा. डिसकॉन्टिन्यूटी ऑफ द सर्फेस. जिस सर्फेस के ऊपर हम अप्लाई कर रहे हैं अगर वो कॉन्टिन्यूसली एक जैसी नहीं है, लाइक कहीं पे वो ब्रिक वर्क है, कहीं पे स्टोन वर्क है, तो जहां पे भी डिसकॉन्टिन्यूटी है वहां पे इस टाइप के क्रैक्स उसमें अपीयर हो जाते हैं. इसका जो रीजन है डिसकॉन्टिन्यूटी ऑफ सर्फेसेस में ऐसे क्रैक्स आने का, वो आगे अनइवन थर्मल एक्सपेंशन भी हो सकता है. नेक्स्ट इज इम्प्रॉपर प्रेपरेशन ऑफ बैकग्राउंड सर्फेस. अगर वो सर्फेस ही प्रॉपर अगर नहीं बनाई हुई
तो उसकी वजह से भी ये उस सरफेस को प्रॉपर तरीके से होल्ड नहीं करता, तो उसमें क्रैक्स आने के चांसेस रहते हैं. सो अनइवन थर्मल एक्सपेंशन. नाउ इफ यू जस्ट अज्यूम कि यू हैव प्रोवाइडेड अ गेट और से डोर, और डोर के आसपास आपने मेटल फ्रेम्स उसको पकड़ने के लिए बनाए हुए हैं, तो आप उन मेटल्स को अगर उसके ऊपर भी आप प्लास्टर कर देते हो, तो एक तरफ ब्रिक है एक तरफ मेटल है, दोनों को आपने प्लास्टर के साथ ही कवर कर दिया ताकि लुक्स में वो बाहर से एक ही जैसा लगे. तो समर सीजन में जब उसमें हीटिंग होगी उस वॉल की, तो वॉल के साथ साथ उस मेटल पोर्शन की भी हीटिंग होनी है, तो दोनों का जो थर्मल एक्सपेंशन है वो डिफरेंट होने की वजह से एक्सपेंशन डिफरेंट होगी. सो ऑब्वियसली अगर बैकग्राउंड सरफेस जिसके ऊपर प्लास्टर अप्लाई किया हुआ है अगर वो डिफरेंटली एक्सपैंड कर रहे हैं, तो प्लास्टर के अंदर क्रैक्स आने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं. दैट इज ड्यू टू अनइवन थर्मल एक्सपेंशन. सेकेंड इज एक्सेसिव श्रिंकेज. अब जो प्लास्टर आपने अप्लाई किया है अगर उसके अंदर श्रिंकेज हो रही है और एक्सेसिव श्रिंकेज है, तो ऑब्वियसली वो श्रिंकेज जो है अपनी जगह खाली छोड़ के ही बना सकते हैं. अगर वो ज्यादा श्रिंक होता है तो ऑफकोर्स उसके अंदर क्रैक्स अपीयर होंगे. आपने देखा होगा अगर लैंड, अगर कोई एरिया है सॉयल जहाँ पे आप कल्टीवेशन करते हैं, पानी अप्लाई किया हुआ है, बट यू स्टॉप कल्टीवेटिंग दैट लैंड और वहां से पानी भी आप अप्लाई नहीं कर रहे और सनलाइट की वजह से धूप की वजह से वो अल्टीमेटली ड्राई अप हो जाता है, ठीक है. या फिर कोई पॉन्ड जब ड्राई अप होता है तो उसका जो बॉटम है जो पहले पूरा स्मूथ सा था वो धीरे धीरे करके ड्राई अप होके काफी ज्यादा क्रैकी सा हो जाता है, काफी वाइड क्रैक्स उसके अंदर अपीयर हो जाते हैं. दैट इज ड्यू टू द एक्सेसिव श्रिंकेज, ठीक है. और फॉल्टी वर्कमैनशिप तो उसका रीजन होगा ही. अगर आपने उसको प्रॉपरली तरीके से प्रोवाइड नहीं किया गया प्लास्टर, तो कहीं पे ज्यादा थिकनेस है कहीं पे कम थिकनेस है, सो ऑब्वियसली उसके अंदर क्रैक्स आने के चांसेस ज्यादा रहते हैं. अब इसमें अगर आप देखें तो एक है एक्सपेंशन और एक है श्रिंकेज. हीट की वजह से वो एक्सपैंड होना चाहता है और अपने मटेरियल को जब ड्राई अप होता है तो ड्राई अप होने की वजह से वो श्रिंक होना चाहता है, तो ये दोनों ऑपोजिट हैं. तो कभी उसकी एक्सपेंशन हो रही है कभी श्रिंकेज हो रही है, तो दोनों ही इसको क्रैकिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं. तो जब हम किसी भी मटेरियल में पानी ऐड करते हैं और वो ड्राई अप होता है तो ऑब्वियसली उसने अल्टीमेटली श्रिंक होना है. लेकिन सीमेंट के अंदर अगर आपने एक्सपेरिमेंट किया हो तो एक एक्सपेरिमेंट उसके अंदर होता है साउंडनेस का. तो साउंडनेस का एक्सपेरिमेंट बेसिकली हम करते हैं उसकी एक्सपेंशन, उसमें मैग्नीशियम कंटेंट कितना है सीमेंट में उसको फाइंड आउट करने के लिए, बिकॉज मैग्नीशियम कंटेंट जो सीमेंट का है वो विद पैसेज ऑफ टाइम उस सीमेंट को एक्सपैंड करवाता है. सो विद द पैसेज ऑफ टाइम ड्राई अप होने की वजह से वो सीमेंट प्लास्टर श्रिंक होना चाहता है, मैग्नीशियम उसको एक्सपैंड करवाना चाहता है, तो दोनों इक्वल एक तरह से ऑपोजिट होने की वजह से एक दूसरे को काउंटर करते हैं. और अगर मैग्नीशियम कंटेंट एक वेल कंट्रोल्ड लिमिट में है तो इस श्रिंकेज को पूरा काउंटर कर लेता है और आपका जो प्लास्टर्ड सरफेस है वो विदाउट क्रैकिंग काफी टाइम तक चलता है, ठीक है. तो इसलिए श्रिंकेज और एक्सपेंशन दोनों एक दूसरे को काउंटर कर सकते हैं और उसका भी ध्यान रखा जाता है जब हम सीमेंट को डिजाइन कर रहे होते. नेक्स्ट इज एफ्लोरेसेंस. एफ्लोरेसेंस ये आपने देखा होगा कई बार वॉल्स में, स्पेसिफिकली जो वॉशरूम्स हैं या फिर जहां पे भी पानी का सोर्स कहीं पे वॉल्स के अंदर आसपास कोई है कि पानी के कॉन्टैक्ट में वॉल्स आ रही हैं, तो वहां पे आप देखते हैं कि व्हाइट क्रिस्टलाइन सब्सटेंस पाउडर्ड फॉर्म सा एक फ्लफी सा उसकी सरफेस पे अपीयर हो जाता है, ठीक है. व्हाइट क्रिस्टलाइन सब्सटेंस अपीयर्स ऑन द सरफेस ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ सॉल्ट्स इन द प्लास्टर, ठीक है. चाहे वो प्लास्टर में है चाहे वो बिल्डिंग मटेरियल में यानी कि ब्रिक्स में है, तो उसकी वजह से जो बाहर वाइट सी क्रिस्टलाइन एक डिपोजिशन सी हो जाती है, डिपॉजिट सा आ जाता है जो कि एक अगली लुक देता है. सो इसकी वजह से इट इज कंसिडर्ड एज अ डिफेक्ट. नेक्स्ट इज फ्लेकिंग. फॉर्मेशन ऑफ वेरी लूज मास ऑफ प्लास्टर्ड सरफेस ड्यू टू पुअर बॉन्ड बिटवीन द सक्सेसिव कोट्स. अगर दो सक्सेसिव कोट्स अगर किए हैं उनमें अगर बॉन्ड अगर प्रॉपर नहीं है तो बाहर वाली जो सरफेस है वो नीचे वाली सरफेस का जो कॉन्टैक्ट है वो छोड़ के अलग से एक पैच उसका झड़के निकल जाएगा. दैट इज कॉल्ड फ्लेकिंग.
then peeling. Complete dislocation of some portion of plastered surface resulting in formation of a patch. पूरा का पूरा पैच ही अगर डिसलोकेट होके अलग से झड़ जाता है उसको हम पीलिंग कहते हैं. देन पॉपिंग, फॉर्मेशन ऑफ कोनिकल होल्स इन द प्लास्टर्ड सरफेस ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ सम पार्टिकल्स विच एक्सपैंड ऑन सेटिंग. अब ये जो प्लास्टर्ड सरफेस है अगर आप उसकी थिकनेस को व्यू करें तो उस थिकनेस के अंदर कुछ कुछ पार्टिकल्स प्लास्टर मटेरियल के ऐसे होंगे जो बाद में एक्सपैंड हो रहे हैं. जैसे हाइड्रोलिक लाइम का अगर कुछ है पोर्शन तो वो उसका उसकी स्लैकिंग काफ़ी लेट होती है, तो अगर वो लेट स्लैकिंग हो रही है उसके इंटीरियर में तो वो एक्सपैंड करेगा. तो जब वो एक्सपैंड करेगा तो दीवार वाली की तरफ तो उसका प्रेशर दीवार ले लेगी, लेकिन बाहर की तरफ जो उसका प्रेशर क्रिएट हो रहा है उसकी वजह से एक जहां जहां पे वो पार्टिकल्स हैं वहां वहां से छोटे छोटे पॉइंट्स की फॉर्म में वो प्लास्टर अलग से झड़ जाएगा. तो उसमें कोनिकल होल्स टाइप का डेवलप होता है जो अगर आप देखेंगे तो एज इफ कि वो छोटे छोटे से बहुत ही माइन्यूट से कोनिकल होल्स उसमें बन जाते हैं, इनको हम पॉपिंग कहते हैं. देन रस्ट स्टेन्स, जब हम प्लास्टर को किसी मेटल सरफेस के ऊपर स्पेशली आयरन के ऊपर अगर हम अप्लाई कर देते हैं, दैट मीन्स अगर वॉल के अंदर आपको कहीं पे कोई सरिया वगैरह भी आपका दिख रहा है या कोई एंकर कुछ उसके अंदर दिख रहा है मेटल का या आयरन का, उसके ऊपर भी आपने प्लास्टर कर दिया है, तो वो प्लास्टर का पानी उस मेटल सरफेस के साथ कॉन्टैक्ट में आके साथ में एयर भी उसको पहले से कुछ मिली हुई अगर है तो वो कुछ रस्ट बन जाती है. और कुछ बिकॉज प्लास्टर्ड सरफेस जो है इट इज ऑल्सो लिटिल बिट परमिएबल फॉर एयर, अगर उसकी थिकनेस ज्यादा ना हो तो कुछ एयर भी इसके अंदर परमिएट कर सकती है. तो चाहे वो मेटल उस प्लास्टर के अंदर कवर हो गया है सो मॉइस्चर एंड एयर बोथ कैन रीच देयर, तो वहां पे रस्टिंग हो सकती है और वो रस्टिंग उसके पोर्स में से अल्टीमेटली पहुंचती हुई सरफेस पे उस रस्ट का कलर नजर आना शुरू हो जाता है जिसको हम रस्ट स्टेन्स कहते हैं. ठीक है, अब ये तो पुअर वर्कमैनशिप की वजह से अनइवन सर्फेसिस हैं. अगर आपने प्लास्टर प्रॉपरली अच्छे से नहीं किया है तो प्लेन सर्फेस नहीं है तो वो आपको स्मूथ सर्फेस नहीं देता, अनइवन सी प्लास्टरिंग आपको दिखती है. सो दैट इज ड्यू टू पुअर वर्कमैनशिप. सो दीज आर दी डिफेक्ट्स इन प्लास्टरिंग. तो प्लास्टरिंग और पॉइंटिंग का ये जो टॉपिक है ये यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है. ठीक है, सो